अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज हम बना रहे हैं मज़ेदार से चिप्स जो बनकर बेहद ख़स्ता और करारे तैयार होंगे चलें हम बनाना स्टार्ट करते हैं चिप्स बनाने के लिए मैंने दो बड़े आलू ले लिए हैं जो वज़न में तकरीबन आधा किलो के करीब हैं सबसे पहले हम इन्हें छील लेंगे आलुओं को छील लिया है मैंने अब हम लंबाई के रुख में इनके चिप्स काट लेंगे इस तरह से काट लिएगा और लंबाई के रुख में इनके चिप्स काट लिएगा ये हमारे चिप्स कट गए हैं अब हम इसमें मसाला ऐड करना शुरू करते हैं एक अंडे की जर्दी ले ली है मैंने वो मैंने इसमें ऐड कर दी है तीन चम्मच में इसमें मैदे के ऐड कर दूंगी ये मैंने ऐड कर दिए हैं तीन चम्मच में इसमें कॉर्नफ्लावर के ऐड कर दूंगी चम्मच आप भर कर ले लीजिएगा अच्छे तरीके से दोनों चीज़ें मैंने इसमें ऐड कर दी हैं हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें नमक का ऐड कर दिया है हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें पिसी हुई सफ़ेद मिर्च ऐड की है सबसे पहले हम इन सारी चीज़ों को इसमें मिक्स कर लेंगे इस तरह से मिक्स कर लिए ताकि मसाला मिक्स हो जाए अब थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें पानी ऐड करना शुरू करूँगी जितना पानी ज़रूरत हो उतना ही डालिएगा और थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा पानी इतना डालिएगा कि अमेज़ा थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए और आलूओं के साथ चिपक जाए बहुत ज़्यादा अमेज़े को आपने पतला नहीं करना है ये देखें थोड़ा सा पानी मैंने इसमें और ऐड कर दिया है इसे हम मिक्स कर लेंगे ये देखें इस तरह से होने चाहिए आपके आलू अमेज़ा बहुत ज़्यादा पतला ना हो ये रेडी है हम फ्राई करना स्टार्ट करते हैं एक पैन में मैंने तेल पहले ही गर्म करने रख दिया था हम चेक कर लेते हैं तेल तकरीबन गर्म हो गया है शुरू में आपने फ्लेम इसके नीचे तेज़ रखनी है ये देखें डालने से पहले इस तरह से एक बार मिक्स कर लिएगा और इस तरह फैला कर डालिएगा चारों तरफ एक जगह पर ही मट डालिएगा सारे आलू डालने के बाद इसके नीचे फ्लेम हल्की कर दिएगा लो फ्लेम पर आपने इसको फ्राई करना है रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें वीडियो को लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें ये देखें दो मिनट हो गए हैं आलूओं को पकते हुए अब मैं इनकी साइड चेंज कर दूंगी ताकि ये आपस में चिपके नहीं ये देखें इस तरह से साइड चेंज करने से सारे आलू खुल गए हैं इस तरह से अलग अलग आपके आलू बनेंगे एक साथ चिपकेंगे नहीं ये देखें एक साइड से फ्राई हो गए हैं अब मैं इनकी साइड चेंज कर दूंगी आपने इनको गोल्डन ब्राउन करना है बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है ये देखें तकरीबन रेडी हैं कितना खूबसूरत कलर आया है इनका अब हम इन्हें निकाल लेते हैं एक छानी लेकर दूसरी छानी में इसे डाल लीएगा और इस तरह से निकाल लीएगा सारा तेल निकल जाएगा हमारे जबरदस्त से चिप्स बिल्कुल रेडी हैं इसे अवतार में बनाइएगा और इंजॉय करिएगा रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा